अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लाइफस्टाइल बाय हाउसवाइफ। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज जो मैं आपके लिए वीडियो लेके आई हूँ वो मैं खांसी का इलाज लेके आई हूँ। टोटका कह लें, दवा कह लें, ठीक है। घर में ही मौजूद चीज़ों से मैं खांसी का इलाज आज आपको बताऊँगी। जितनी भी पुरानी खांसी होगी इंशाल्लाह इस इलाज से बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बच्चों बड़ों दोनों के लिए है, इसको ज़रूर घर में ट्राई कीजिएगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पे भी क्लिक कर दें। जी देखिए मैंने क्या इंग्रेडिएंट्स लिए हैं। यहाँ पे मैंने लंगरी ली है, पंजाबी में लंगरी कहते हैं, सिलबट्टा भी कह सकते हैं। यहाँ पे मैंने 2 अदरक के इस तरह पीस लिए हैं, ठीक है। आप इसको छोटा भी कर सकते हैं। शहद मैंने यहाँ पे 4 चम्मच भर के शहद के लिए हैं, ठीक है। खालिस शहद, दूसरा, दोनों में से जो भी शहद अवेलेबल है आप ले सकते हैं, ठीक है। 1 बाय 1 मैं अदरक को जो है वो दोनों पीसेस को मैं इसमें लंगरी में या सिलबट्टे में डाल दूंगी, ठीक है। अच्छे से आपने इसको कूट लेना है, सही से बारीक पीस लेना है, ठीक है, कूट लेना है जी। इस तरह से अच्छे से कूट लें इसको, बिल्कुल बारीक पीसना है आपने। जिस तरह मैं ये पीस रही हूँ इस तरह बारीक पीसना है। एक से 2 मिनट लगेंगे, आपकी ये अदरक जो है सही से पीसी जाएगी। लेकिन इसको सही आपने पीसना है ताकि इसका पानी सही से निकल सके। अच्छे से पीस लें। ज़्यादा अदरक हो तो ग्राइंडर में पीसी जा सकती है, लेकिन ये थोड़ी सी 2 पीस तो ये आपने इसी तरह लंगरी या सिलबट्टे में ही बट्टे में आपने इसको पीसना है। जी ये हो चुकी है हमारी अदरक, पीसी जा चुकी है, तैयार है बिल्कुल, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, इसको आपने 2 पोर्शन में डिवाइड कर लें। थोड़ा थोड़ा हाथ में ले, ऐसे आपने थोड़ा सा हाथ में इस तरह उठा लेना है, ठीक है। और इस तरह से आपने ऐसे उंगलियों में इसको दबा के सही से निचोड़ना है। देखें इसका कितना ज़्यादा पानी निकल रहा है अदरक का। इस तरह से आपने भी इस शहद में इसको निचोड़ लेना है, सही से अच्छे से इसको निचोड़ना है आपने, ठीक है जी। इस तरह से अच्छे से निचोड़ लें जी। अब हम यहाँ पे दूसरा पीस ले लेंगे, दूसरा पोर्शन ले लेंगे अदरक का। उसको भी आपने सेम इसी तरह से उंगलियों से सही से मसल के आपने इसका निचोड़ निकाल लेना है, ठीक है। इस तरह सही से निचोड़ लेना है, इसका पानी भी निकल आएगा, ठीक है। दोनों चीज़ें अब एक बॉल में हो गई। अब इसको अच्छे से आपने मिक्स कर लेना है। शहद और अदरक का जो पानी था उसको अच्छे से मिक्स कर लें, सही से मिक्स कर लें, ठीक है। सर्दियों में अगर शहद जम जाता है तो कोई परेशानी की बात नहीं है। उसको थोड़ा सा आप लोग जितना आपको चाहिए वो बॉल में निकाल लें और अवन में उसको थोड़ी देर गर्म कर दें, वो मेल्ट हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से मिक्स कर लें अच्छे से। और ये देखिए सर्दी है तो फटाफट से ये जमता जा रहा है, ठीक है। तो अच्छे से सही से मिक्स कर लें, ठीक है। यहाँ पे मैंने ये सारा मिक्स कर लिया है। अब आप इसको ऐसे चम्मच से भी खा सकते हैं। 1 चम्मच आप सुबह ले लें, 1 चम्मच आप शाम को ले लें, ठीक है। अगर बच्चों को देना चाह रहे हैं क्योंकि इसमें करवाहट होती है तो बच्चों को देना चाह रहे हैं तो आपने क्या करना है कि उनको आप फीडर में डाल के 1 चम्मच दे दें, या ग्रीन टी बना के उसमें 1 चम्मच दे दें, या चाय देना चाय में 1 चम्मच डाल दें, ठीक है। क्योंकि इसमें कड़वाहट बहुत होती है तो बच्चे इस तरह इसको खाली नहीं ले सकते, ठीक है। तो बड़े तो ले लेंगे, बड़े आप इस तरह ही ले सकते हैं। आप भी अगर ग्रीन टी में डालना चाहें तो ग्रीन टी में डाल लें, ठीक है। इसको घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपकी खांसी रफ़ा दफ़ा हो जाएगी, ठीक है। लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।